ये है ये नीचे आ गई है। हाँ मैं खड़ा हो गया, कोई ऐसी बात नहीं, ये नहीं ये चलो जी। देखो इसका अपना काम है, हाँ है है السلام علیکم یا علی مدد آ جائیں، ایک ایک قدم آگے آ جائیں، میں تقریر شروع کرتا ہوں، آپ آگے آ جائیں، آ جائیے جی حضور، ایک ایک قدم آگے آ جائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي جعل ليلة القدر خيرا من ألف شهر، والشكر لله الذي جعلنا من أهل ليلة القدر، والصلاة والسلام على معدن فيوزات ليلة القدر محمد المبعوث صلوات. قبل ليلة القدر وعلى جواهر إلل ما ظهر في ليلة القدر، ثم الصلاة على آله الذين هم محال كتاب الله المنزل في ليلة القدر، بل هم كتاب الله الناطق المنزل في ليلة القدر، وعلى شيتهم الذين هم أوراق كتاب الله الذي نزل في ليلة القدر لاقتباسهم المعارف من مشكات ليلة القدر، أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى الذي خالق ليلة القدر في كتاب القدر، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری،
हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, बावाज़े बुलंद सलावात। साहिबान इल्म मारिफत महब्बत मवद्दत, आशिकान रसूल व आले रसूल व आशिकान आशिकान रसूल, मैंने इस वक्त आपके सामने सूरा नंबर 33 की सूरा अल अहज़ाब की आयत नंबर भी 33 है जिसकी तिलावत का शरफ हासिल किया है। इस आयत मुबारका को अल्लाह ने आले बैत रसूल की इस्मत व तहारत का कसीदा बनाकर नाजिल किया है। इस आयत का आगाज लफ्ज इन नमा से है। बाबा जी जरा तवज्जो मेरी तरफ है। इस आयत का आगाज लफ्ज इन नमा से है और ये इन नमा का लफ्ज अरबी लैंग्वेज के जबान के एतबार से इसे कहा जाता है कलिमतुल हस्र, हस्र जिसे आप हिसार कहते हैं। यानी अब तकरीर के बाद अगर कोई लाहौर में मुझसे ये पूछे कि गुलफाम साहब बड़े अरसे से आप भाई रासिफ भट्टी के यहाँ 25 मुहर्रम पढ़ रहे हैं तो आज बादलों की वजह से मौसम के तगैर व तबदुल के एतबार से मजमा कितना था, तो मैं जवाब दूंगा मजमा सिर्फ और सिर्फ बस और बस फकत और फकत इतना था जो इमाम बारगाह की चहार दीवारी के अंदर था। बात समझ में आई है। इसे कहते हैं हिसार, यानी ये दीवारें जो हैं चारों तरफ से इनको कहा जाता है हिसार। तो अब आयत का आगाज अल्लाह ने किया है कलिमतुल नहीं, सिर्फ और सिर्फ, बस और बस, फकत और फकत। मैं और आसान नहीं कर सकता, जितना कर सकता था मैंने कर दिया है। सिर्फ और सिर्फ, बस और बस, फकत और फकत, हाँ हाँ यही और सिर्फ यही आहले बैत है। आहले बैत रसूल हैं। लियुज़हिबा इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह हाँ कर लें दुरुस्त कर लें, ये जरा तंग कर रहा है दुरुस्त कर लें। इस दफा बीमार सब कर रख दिया है, पहले तो तंदुरुस्त होता था। दरूद पढ़िए सुना ज्यादा ऊंचा नहीं हुआ है, बस ठीक। सिर्फ और सिर्फ, बस और बस, फकत और फकत, यही है आहले बैते रसूल। युरीदुल्लाह, जिनके लिए अल्लाह का ये इरादा रहा है और रहेगा, क्योंकि अल्लाह जो है उसकी जात के लिए माजी भी हाल है, हाल भी हाल है, मुस्तकबिल भी हाल है। यानी फिक्रे सख्त हो गए हैं, आप खामोश कर गए हैं। अल्लाह जमाने की कैद की हुदूद में मुकज्जद नहीं है। यानी अल्लाह के लिए ये नहीं कहा जा सकता था, अल्लाह के लिए ये नहीं कहा जा सकता होगा, बल्कि अल्लाह है, अल्लाह
کے لیے ہر زمانہ حال ہے تو یرید اللہ اللہ کا یہ ارادہ ہے کیا ارادہ ہے لیذہب عنکم الرجس یہ کہ اللہ تم سے دور رکھے اہل البیت ان بریکٹ ہے اے رسول کی اہل بیت رجس ہر قسم کے رجس کو اب کتنا دور رکھے یہ اللہ نے آیت میں بیان نہیں کیا لیکن آیت ہی بتا سکتی ہے اور بتا رہی ہے کہ جتنا توحید شرک سے دور ہے یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں آگے وہ بیٹھا کریں جو ذرا ساتھ دے سکے کتنا دور رکھے اللہ تعالیٰ اس کو رج کو اہل بیت رسول سے دور جتنا دور توحید شرک سے دور ہے یا اسلام کفر سے دور ہے یا ایمان نفاق سے دور ہے یا جتنا قرآن کذب سے دور ہے اسی طرح اللہ دور رکھتا ہے رکھتا رہے گا تم سے اے اہل بیت رسول رش اور جو طاہرہ کم تطہیرہ اور اللہ تمہیں پاک رکھتا ہے ایسا پاک ایسا پاک ایسا پاک کہ ان کا ذکر کرنے والا ہر اپنا اور بیگانہ یہی کہے گا پنج تن پاک اس آیت کے ایک جز کی طرف پھر وقت کے مطابق بڑھنا پڑے گا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس رجس پر الف لام ہے یعنی صرف رجس نہیں ہے صرف فقط رجس ہوتا دیکھو بیٹا مجھے پڑھنے دو ڈسٹرب مت کرو اس طرح مت کرو ساتھ دو ہاں گودی میں رکھ لو اگر کیسٹ ہوتا ہے تو پڑھتے رہو مجھے انکار نہیں ہے رش کے اوپر اگر ہوتا اکیلا رش تو یہ تھا نکرا یعنی اللہ تمہیں بس رش سے پاک رکھے اب ہے ارش ارش پر جو الف لام ہے شیعہ اور غیر شیعہ تمام اہل سنت اور اہل شیعہ مفسرین کے نزدیک یہ الف لام ہے جنس کا زیادہ نہیں ہے یہ الف لام ہے جنس کا یعنی جو شے پلید ہے جو شے ناپاک ہے جو شے نجس ہے خواہ وہ عقلی ہے بڑا پیارا فقرہ تھا عام آدمی نہیں لے سکیں گے اگر 5, 12, 14 لے لیں تو بڑی مہربانی چونکہ عام ذہن سے یہ بلند فقرہ ہے جو بھی رش ہے ہاں وہ عقلی ہے ہاں وہ طبیعی ہے ہاں وہ شرعی ہے اہل بیت ہر رش سے پاک ہے درود پڑھیے گا میں اسے آسان سلام میں اسے صرف لفظوں میں چھوڑنا نہیں چاہتا تاکہ کچھ میرے عزیز بیٹے میرے بھائی سال میں ایک مرتبہ آپ کے نورانی چہروں کی اس ذکر کے تبسل سے اور بھائی کی محبت کے اعتبار سے مجھے آپ کے نورانی چہروں کی زیارت کا شرف حاصل ہوتا ہے لہذا میں بات کو تشنا نہیں کرنا چاہتا ہم پہلے یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ رش کی تعریف کیا ہے خود رش کسے کہتے ہیں یہاں میں آپ کے سامنے چند ایک کتابوں کے نام لے رہا ہوں ہم ان کتب کو کہتے ہیں کتب لغت جسے ڈکشنری کہتے ہیں
یعنی عربی لغت کی کتابوں میں سے میں چند کتابوں کے نام لے رہا ہوں کہ ان میں رش کی تعریف کیا ہے. پہلی کتاب کا نام ہے مفردات راغب اصفہانی. یہ نہ شیعوں کی ہے نہ اہل سنت کی ہے, یہ عربی لغت کی کتاب ہے. جو بھی عربی دان ہوتا ہے حتیٰ کہ غیر مسلم بھی اس کی لائبریری میں یہ کتاب موجود ہوتی ہے الفاظ کا معانی دیکھنے کے لیے اور حل کرنے کے لیے. یہ ہے ایک کتاب. بیٹا سمجھ رہے ہو میری اردو سمجھ میں آ رہی ہے؟ جہاں نہ آئے مجھے کہہ دینا. جسے میری تقریر جہاں پر سمجھ میں نہ آئے میرے کسی بیٹے کو کسی محترم کو مجھے کہہ دے, میں صرف شکل دکھانے نہیں آتا یا میں وقت پورا کرنے نہیں آتا, میں کچھ عرض کرنے آتا ہوں. یہ الگ بات ہے کہ وقت کے اعتبار سے کہاں تک پہنچ سکتا ہوں یہ دوسری بات ہے. دوسری کتاب کا نام ہے جو اس وقت میں آپ کے سامنے لے رہا ہوں التحقیق فی کلمات القرآن الکریم, یہ بھی لغت کی کتاب ہے. تیسری کتاب کا نام ہے لسان العرب, یہ بھی لغت کی کتاب ہے. چوتھی کتاب کا نام ہے مجمع البحرین, یہ بھی لغت کی کتاب ہے. اب میں اور نام نہیں لیتا. ان تمام کتب میں یہ درج ہے کہ رج کی یعنی نجاست کی یعنی پلیدی کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک رج سے عقلی, جسے عقل کہتی ہے کہ یہ پلید ہے. یہ ہے رج سے عقلی. بابا جی میری گل سمجھ آ رہی ہے؟ چپ کر کے بیٹھے ہو؟ اچھا کوئی گل نہیں, بے شک جوانی میں بولتے ہوں گے, اب بے شک چپ رہے. رج سے عقلی, جسے عقل سلیم تسلیم کرتی ہے کہ یہ ناپاک ہے, یہ نجس ہے. یہ ہے ایک قسم. دوسری قسم رج سے طبعی, جسے انسان کی طبیعت خواب مسلمان ہے غیر مسلم ہے تسلیم کرتی ہے کہ یہ فقیر ہے. یہ ہے دو قسم. تیسری قسم ہے رج سے شرعی, جسے قرآن احادیث رسول فرامین ائمہ قیامت تک منوا رہے ہیں کہ مانو نہ مانو شراب رج ہے. کے بعد اب میں مطلقاً رش کی تعریف کرتا ہوں کہ رش کسے کہتے ہیں. انہی کتابوں میں یہ درج ہے المعاصم, ہر گناہ جس گناہ پر اللہ نے اللہ کے رسول نے عذاب سے ڈرایا ہے وہ گناہ رش سے ہے. پھر سنیں آرام سے. ہر وہ گناہ جس گناہ سے قرآن نے رسول نے آئمہ نے ڈرایا ہے کہ اس گناہ پر یہ سزا ملے گی, یہ سزا ملے گی, اگر توبہ کیے بغیر مر گئے تو یہ سزا ملے گی, تو ہر وہ گناہ جس کے لیے عذاب سے ڈرایا گیا ہے وہ قلبی رش تھا. اور آج بھی رش ہے. ایک تاریخ. اب آتے ہیں دوسری تاریخ کی طرف. ہر وہ قول اور ہر وہ فعل یعنی ہر وہ بات اور ہر وہ عمل جس میں خیر نہیں ہے. دسو جی میں کی کروں. اچھا ہر وہ بات ہر وہ قول ہر وہ فعل ہر وہ عمل جس میں خیر نہیں ہے, یہ مولا کا فرمان ہے رسول کا کہ وہ رجس ہے. رجس ہے یعنی جس بات میں خیر نہیں, جس کام میں خیر نہیں وہ رجس ہے. تو آپ کلفام ٹکڑا دے رہا ہے آپ کی خاموشی پر. معلوم ہوا ہر وہ بات اور ہر وہ عمل جو خیر العمل کے سائے میں نہیں. ذرا درود پڑھیے گا.
बाबा की आवाज ना रोक पाए। हर वो अमल और हर वो बात जो खैरुल अमल के साए में नहीं है, आप तो सब खैरुल अमल के साए में है, वो खदीर के मैदान में आवाज गूंज रही है ना, हया आला। तो जो कौल और जो फेर खैरुल अमल के साए में नहीं है वो रिस है। तो नंबर 3, हम आगे बढ़ते हैं, ज्यादा इस पर नहीं रुकते। हर वो शक जो हक पर किया जाए वो रिस है। मैं आपके इज्तिमा से अपील करता हूं, शिया है या सुन्नी है, साल में एक मर्तबा आता हूं, जरा मेरे सामने बैठा करें ताकि बात आगे बढ़ सके। हर वो शक, फिर सुने, हर वो शक जो हक पर किया जाए वो रिस है। ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक, या इलाहा इल्लल्लाह हक है। और अगर कोई अल्लाह की उलूहियत पर, वहदानियत पर, वहदत पर शक करता है तो ये रिस है। तो ये रिस है। तो अब मैं और आयत पढ़ रहा हूं, अन्नर रसूल हक, हमारे रसूल का खातिम नबीयीन होना, साहेब खत्म नबूवत होना ये हक है। और जो हमारे रसूल की खत्म नबूवत का मुनकर है वो रिस है। जब मुसलमान आने आलम का शिया सुन्नी होने के बगैर ये फैसला है कि जो भी खत्म नबूवत का मुनकर है वो काफिर है। जब आप मानते हैं मुत्तफक अलैह, ये फैसला है कि खातिमुन नबीयीन की खत्म नबूवत का जो मुनकर है वो काफिर है, तो फिर आओ यजीद को देखो कि वो अपने दरबार में जो अशआर पढ़ रहा है, किताब का नाम तारीखुल खुलफा, हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सय्यूती की मतबुआ कराची नूर मोहम्मद कुतुब खाना, वहां से लेके मैं पढ़ रहा हूं कि इस यजीद ने अपने दरबार में जो जो अशार पढ़े हैं उन शेरों में से एक शेर ये भी है, लाएबत बनु हाशिमिन बिल मुल्क फला खबरुं जा वला बैशुन नजरा, खानदान बनी हाशिम ने मुल्क के साथ एक खेल खेला था, ना कोई खबर आई थी ना कोई वही आई थी, तो खबर और वही का इनकार करके और खेल कह के ये नबी की नबूवत का मुनकर बना है, तो जो खुद रिस है वो रजी अल्लाह कैसे हो सकता है। बेटा हाथ जरा हौला रखना है, जरूर पढ़े सारा बात। जो भी खातिम नबीयीन की ये है शियाने मोहम्मद और आले मोहम्मद का अकीदा बिन नबुवा, हमसे ये कहने के शिया अली को रसूल से मुलाते हैं या रसूल से पढ़ाते हैं, नहीं, अली तो खुद कह रहे हैं अना अब्दुन मिन अबीद मोहम्मद, कि मैं अली मोहम्मद के गुलामों में से एक गुलाम हूं। तो हम कहते हैं जिसका गुलाम समझ में नहीं आता उसका इमाम हम कैसा कैसे हो गए। क्या है रिस? नंबर 1, अल्लाह की उलूहियत।
نمبر دو ہمارے نبی کی ختم نبوت نمبر تین یہ لیجئے پہلی کتاب کا نام ترمذی شریف دوسری کتاب کا نام جناب المبدت تیسری کتاب کا نام مبدت القربہ چوتھی کتاب کا نام ارجح المطالب پانچویں کتاب کا نام تنگ الامہ چھٹی کتاب کا نام مناقب خواردمی ساتویں کتاب کا نام مناقب شافعی ان تمام کتابوں سے لے کے میں پڑھ رہا ہوں رسول پاک کا فرمان ہے علی مال حق ساری چھپ کر کے بیٹھ گئے علی مال حق والحق علی کا دوسرا نام حق ہے اور حق کا دوسرا نام علی ہے تو جب علی حق ہے تو جو بھی حق پر شک کرے گا جب آہدی سے پیغمبر تھے یہ ثابت ہے کہ علی حق ہے تو جو بھی حق پر پتر کا سمجھ رہے ہوں جو بھی حق پر شک کرے گا ماننا پڑے گا کہ رج سے اب لے کے جا رہا ہوں آپ سب کو لے کے جا رہا ہوں بہت دور بہت دور دور ہی دور پتہ نہیں آغوش مادر سے تقاریر سننے والے میرا ساتھ دیں گے یا نہیں دیں گے چونکہ علی پر شک کرنا رجس ہے اسی لیے رسول نے فرمایا کہ جس عورت کا بچہ علی کی محبت سینے میں نہ رکھتا ہو اس سے پوچھو میں نے عین جات میں ہی یہ بچہ کہاں سے لائی لے آیا اب میں ذرا اس سے آگے بڑھتا ہوں کہ اہل بیت رسول کی تعریف کیا ہے اس آیت میں کہ ہر قسم کے رج سے وہ پاک ہے اور آپ نے رج سن لیا کہ ہر گناہ کبیرہ رج سے اب میں لغت کے بعد آتا ہوں قرآن کی طرف کہ قرآن نے کس کس کو رج منوایا ہے سب سے پہلے میرے بزرگوں میرے بھائیوں میرے شیعہ اور غیر شیعہ مکرم معظم سامعین اور بالخصوص یہ میری تقریر کا کیسٹ اندرون ملک یا بیرون ملک جہاں جہاں تک جائے گا میں اپنے ایک ایک نفس کا ضامن ہوں لہذا میں بیان یہ کر رہا ہوں کہ رشت کیا ہے آئیے قرآن کی طرف جب ہم نے قرآن کی طرف رجوع کیا تو میں سورہ الحج کی یہ آیت پڑھ رہا ہوں جس میں اللہ نہیں بیٹھا اور دو درود پڑھے صلوات سورہ الحج کی یہ آیت میں پڑھ رہا ہوں سورہ نمبر ہے 22 22 آیت نمبر ہے 30 سورہ کا نمبر ہے سورہ کا نام ہے الحج جس میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے فاجتنبوا الرجس من الاوثان فاجتنبوا قول الزور کہ اے اولاد آدم فاجتنبوا الرجس من الاوثان پتوں کے رج سے بچو ان بریکٹ شیعہ سنی دونوں نے لکھا ہے کہ بت پرستی سے بچو نہیں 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 پھر میں عرض کرتا ہوں یہ ہے آیت اس آیت میں کیا ہے فَجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ پتوں کی پلیدی سے رج سے بچو تو جس کا ترجمہ مرد بھی آئے گھر میں حتیٰ کہ پیر رفیع الدین شاہ صاحب تک حضرت کے علامہ اشرف علی تھانوی صاحب تک
حضرت پیر کرم شاہ صاحب تک جس کا ترجمہ مرضی میں اٹھا کے دیکھ لو ان بریکٹ لکھا ہوا ہے بت پرستی سے بچو معلوم ہوا جو بھی اپنی زندگی کے کسی دور میں بت پرست رہ چکا ہے چپ کر کے سن رہے ہو جبکہ میں صرف گزرنے کا عادی ہوں میں تشریح کرنے کا عادی نہیں ہوں پھر سنیں میں آرام سے پڑھتا ہوں جلدی نہیں کرتا اللہ نے بت پرستی کو رش کہا ہے کہ بت پرستی پلید ہے پلیدی ہے ناپاکی ہے اور اہل بیت کون ہے ہر قسم کے رش سے پاک ہے اب اگر کوئی شخص اپنی زندگی کے 40 سال یا 20 سال یا 10 سال یا 5 سال یا 1 سال یا 1 مہینہ یا 1 دن بت پرستی میں بسر کر چکا ہے تو اب وہ توبہ کرنے کے بعد توبہ تو نسو کرنے کے بعد سچے دل سے توبہ کرنے کے بعد کلمہ تو اسلام پڑھنے کے بعد مسلمان بن سکتا ہے مومن بن سکتا ہے عابد بن سکتا ہے زاہد بن سکتا ہے متقی بن سکتا ہے پرہیزگار بن سکتا ہے عبادت گزار بن سکتا ہے اور بابا حد ہو گئی وہ جنتی بن سکتا ہے لیکن اہل بیت میں شامل نہیں ہو سکتا سمجھ گئے ہو مل کے نعرہ لگا دو باقی بے شک چپ کر کے بیٹھے رہو ضرور پڑھیے گا سارا ہمیں کسی سے ضد نہیں ہمیں کسی سے حسد نہیں جسے جسے چاہتے ہو اہل بیت میں شامل کرو واہ سہی واہ اور بابا جی جسے جسے چاہتے ہو اہل بیت رسول میں شامل کرو ہم آپ کو نہیں روک لیکن قرآن روک رہا ہے کہ اگر کوئی بت پرست رہ چکا ہے تو وہ اہل بیت رسول میں شامل نہیں ہو سکتا اب اور جناب ابراہیم کی اس دعا کی طرف وجنوبنی و بدیا انا بدل اسلام یا اللہ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچائے رکھنا اب رکھو مولویوں کے سروں پر قرآن کہ ابراہیم کی وہ کون سی اولاد ہے جنہوں نے سبق کے پلک کی دیر کی خاطر بھی کبھی بت پرستی سے کام نہیں لیا جب تلاش کرو گے تو حضرت علی ارشاد فرما رہے ہیں ایوہ الناس یا مشرک بالجاہ طرفتا عین ابدا میں وہ علی ہوں جس نے چھپک کے پلک کی دیر کی خاطر بھی کبھی بت پرستی سے شرک سے کام نہیں لیا اللہ کے گھر سے آ رہا ہے محمد کی آغوش میں پڑ رہا ہے شرک کہاں سے آ گیا اب ہم آگے بڑھتے ہیں درود پڑھیے صلوات وقال الزور جھوٹ کیا ہے یہ بھی رش ہے یہ بھی پلیدی ہے ہاں بیٹا بیٹھ جاؤ شاباش میرے چاند جلدی بیٹھو جھوٹ کیا ہے رش ہے اب اگر کوئی اپنی زندگی میں جھوٹوں کو مانتا رہا ہے میں تشریح نہیں کر رہا جھوٹے ٹکڑوں پہ پلتا رہا ہے یعنی بتوں کو مانتا رہا ہے بت فروشی کر کے جھوٹے ٹکڑوں پہ پلتا رہا ہے جھوٹوں کا ساتھ دیتا رہا ہے توبہ کرنے ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین میرا حبیب ان نصرانیوں سے کہہ دو
कि सुनो हम अपने बेटे लाते हैं। जरा आगे जब बैठते हैं ना दीन को छोड़ के बैठते हैं, आज आप बैठ गए, आज मैं आपको कुछ नहीं कहता, आइंदा आपने यहां नहीं बैठना। फकुल तालो नद अबना अना बाबना अकुम, मेरा हबीब इन नसारों से कह दो हम अपने बेटे लाते हैं, तुम अपने बेटे लाओ, हम अपनी निशा लाते हैं, तुम अपनी औरतें लाओ, हम अपने जैसे लाते हैं, अनफुसना अनफुसकुम, हम अपने जैसे लाते हैं, तुम अपने जैसे लाओ, करें क्या सुम कहिल मुबाहला करें, यानी बद्दुआ करें झूठों के खिलाफ, अल्लाह झूठों पर लानत भेजे। तो मैदान मुबाहला में दो काम होने थे, एक अल्लाह की तौहीद मनवानी थी और एक झूठों पर लानत भेजनी थी। अब मैदान मुबाहला में वही जा सकते थे जो शुरू से तौहीद परस्त थे। जिनकी जबानों पर कभी झूठ ने आने का नाम नहीं लिया था, एक फिकरा देता चलूं, शायद आपने जाकिरीन से सुना हो या ना सुना हो तो मैं अर्ज किए देता हूं। जिस तरह खैबर के मैदान में रसूल ने ऐलान फरमाया था तो सारी रात लोग तैयारी करते रहे कि अली तो आ नहीं सकता। अली की आंखों में, अली की आंखों में जलन है, अली तो आ नहीं सकता, तो मिलेगा तो हम में से किसी को, तो सारी रात इंतजार में रहे। इसी तरह यहां भी सीखे थे जमा के, अब ना आना हम अपने बेटे, निशा आना हम अपनी औरतें, अनफुसा ना हम अपने जैसे, क्योंकि सीखे जमा के थे, एक का नहीं था, दो का नहीं था, वाहिद का नहीं था, तसनिया का नहीं था, सारे अपने अपने मकाम पर सारी रात तैयारी करते रहे कि जब सीखे हैं ही जमा के तो रसूल हमें ले चलेंगे, हमें लेके जाएंगे, हमें लेके जाएंगे। लेकिन जब रसूल जाने लगे, क्योंकि झूठों पे लानत भेज रही थी, तो फिर रसूल मैदान मुबाहला में किने लेकर गए, तो ये मैं एक चंद एक किताब के नाम ले रहा हूं और फिर मैं आगे बढ़ता हूं। पहली किताब का नाम है तफसीर कश्याफ जिल्द नंबर 1, दूसरी किताब का नाम है तफसीर दुरे मंसूर जिल्द नंबर 2, तीसरी किताब का नाम है तफसीर कबीर जिल्द नंबर 8, चौथी किताब का नाम है तफसीर इब्ने कसीर जिल्द नंबर 1, पांचवी किताब का नाम है तफसीर रुफाई, छठी किताब का नाम है अस्सबाइकुल मोरिका, सातवीं किताब का नाम है तारीखुल खुलाफा, आठवीं किताब का नाम है जनाबुल मबद, नवी किताब का नाम है किफायतुत तालिब। सुन रहे हैं, चले गए आले आपके सुनने की, कोई जाकिर इस तरह पढ़ रहा होगा कसीदा तो आप आसमान से ऊपर होते, और मैं इतना मुताला करके पढ़ रहा हूँ आप चुप करके बैठे होंगे। आठवीं किताब का नाम है किफायतुत तालिब, नवी किताब का नाम है अल मवद्दतुल कुर्बा, दसवीं किताब का नाम है अल जहल मतालिब, ग्यारहवीं किताब का नाम है तफसीर अल कश्शा हजरत अल्लामा ज़मखशरी अलैह रहमा की, बारहवीं किताब का नाम है आले रसूल पीर सैयद खिदर हुसैन शाह साहब चिश्ती आफ लाहौर की। मैंने एक भी शिया किताब का नाम नहीं लिया। तो इन किताबों से ये दर्द है
کہ جو رسول پاک میدان مبالا کی طرف چلے آہوش ختم نبوت میں حسین کو لیا. ذرا بیدار ہوں گے آپ صاحب, میں بہت بڑی فکر کی طرف آپ کو لے کے جا رہا ہوں. آہوش ختم نبوت میں رسول نے حسین کو لیا, دائیں ہاتھ کی پوری کے ساتھ شہزادہ حسن کو رکھا, اپنی پشت پر فاطمہ کو رکھا کہ کائنات کی پشت بنا میں ہوں, میری پشت بنا فاطمہ ہے. یہ پھر کبھی پڑھوں گا کیسے ہے, کیونکہ حلقہ وصل رسالت با امامت فاطمہ ہے. یا مولا میں کیا کروں, حلقہ وصل رسالت و امامت جناب فاطمہ ہے. اگر آپ نہیں سمجھ سکے تو پھر حدیث پڑھ دیتا ہوں. رسول پاک فرما رہے ہیں, یا علیو اوتیت ثلاثن لم یوتہن احد ولا انا. اے علی, تین فضیلتیں اللہ کی طرف سے تجھے ایسی دی گئی ہیں جو نہ مجھے ملی ہیں کسی اور کو ملی ہے. وہ تین فضیلتیں کون سی ہیں؟ اوتیتا شہرن مثلی ولم اوتا انا مثلی. پہلی فضیلت یہ ہے کہ اے علی, صرف تجھ کو, فقط تجھ کو, بس تجھ کو مجھ محمد جیسا سزر ملا. سکھے کی کے رہنے والوں, میری مجبوری ہے کیونکہ مجھے ٹی وی پہ پڑھنا پڑتا ہے, اس لیے میں گزرنے کا عادی ہوں, اور آپ بھی چھپ کر جاتے ہیں, یہاں بولنا بھی پڑتا ہے. رسول پاک فرماتے ہیں, اے علی, صرف تجھ کو, فقط تجھ کو, بس تجھ کو مجھ محمد جیسا سسر ملا. تو جب محمد علی کے علاوہ کسی اور کا سسر ہی نہیں ہے تو جنو رہن کہاں سے آ رہے ہیں؟ اے علی, صرف تجھ کو میری صدیقہ بیٹی جیسی زوجہ ملی ہے. نہیں بولوں گا, نہیں پڑھوں گا, جو سمجھ رہے ہیں جب تک نہیں بولیں گے نہیں بولوں گا. اے علی, صرف تجھ کو, جو نہیں سمجھ رہے بے شک چپ رہے. اے علی, صرف تجھ کو, فقط تجھ کو, بس تجھ کو میری صدیقہ بیٹی جیسی زوجہ ملی ہے. یا رسول اللہ, نام تو لو کہ اس بیٹی کا نام کیا ہے. فرمایا, خاموش, نام تو تب لیتا جب دو چار پانچ دس ہوتی. جنہیں ماں نے ناد علی پڑھ کے دودھ پلایا ہوا ہے, مل کے نعرہ ہے. حسنا بل حسین من صلبے کا لنگوتا انا من صلبی. تجھے تیری صلب سے حسن اور حسین جیسے دو بیٹے دیے گئے ہیں جو میرے صلب سے مجھے نہیں ملے, لیکن مجھے فخر ہے. بلا کن منی وانا من کو, تم مجھ میں سے ہو, میں تم میں سے ہوں. میدان مباحلہ میں صرف اور صرف وہی گئے جو رسول میں سے تھے, اور رسول ان میں سے تھا. اب مجھے باس کرنی ہے, بہت مشکل باس ہے, میں خود کہہ رہا ہوں. آپ مشکل کشا کے ماننے والے ہیں, انشاءاللہ آپ گھبرائیں گے نہیں بلکہ میرا ساتھ دیں گے, تاکہ میں اپنا وعدہ کیا ہوا وعدہ
कि जब तक मैं पढ़ सकता हूँ इंशाल्लाह मैं हाजिर होता रहूंगा, तो मुझे हौसला मिले ताकि आइंदा साल फिर भी मैं आपकी ज़ियारतों का जिंदगी है तो शर्फ हासिल कर सकूं। दरूद पढ़िएगा, सलावत। आ जाओ बच्चों, आ जाओ, आ जाओ। सदा दियो सदा सलामत रहो जिंदगी। परदीगर बाबा से बुलंद सलावत। आ जाओ बेटा, आ जाओ। जोने पढ़ना है मेरे बाप नवा खान ने। आओ बेटा, आ जाओ। शाबाश, आ जाओ। मैं कुछ नहीं कहूंगा, बाद अदादारी को मंदिर तकमील तक। खुदा आपको सलामती से रखे और हमेशा ये सिलसिला नसल दर नसल ताज़हुरुल कायम अलैहिस्सलाम कायमु दायम रहे। बाबा दे बुलंद सलावत। भैया बच्चे बिठा दो, बिठा दो आप बच्चे, मुझे बात करनी है, जहां है वहीं बिठा दो। इन्नहुम मिन्नी, अब मिन्नी पे बेटा जी मोहतरम बहुत प्यारी बात है, अगर समझ में आई ना आई तो फिर कहेंगे गुलफाम साहब ने पता नहीं क्या पढ़ दिया। इन्नहुम मिन वा अना मिन्हुम, ये मुझसे है मैं इनसे, ये है मेरे पास कंदुल उम्मा, अहले सुन्नत भाइयों की बहुत बड़ी किताब, जिल्द नंबर 11 फिर जिल्द नंबर 13 अरबी में। इसमें रसूल पाक फरमाते हैं अलीयुम मिन्नी वाना मिन, अली मुझसे है मैं अली से, फातिमा तो बदा तुम मिन वाना मिन, हा फातिमा मुझसे है मैं फातिमा से हूँ, अल हसन वल हुसैन मिन वाना मिन हूँ, हसन और हुसैन मुझ में से है और मैं इन दोनों में से हूं। अब हम यहां पर रुकते हैं, देखिए रसूल पाक फरमाते हैं नदालत हाजिर किताब का नाम तफसीर तबरी, वहां से लेके पढ़ रहा हूं और गुजर रहा हूं, रुकूंगा नहीं। रसूल पाक फरमाते हैं नदालत हाजिर आयतो, ये जो आयत है इन नमा युरीदुल्लाहु लिजुज़हिबा अनकुम रिस्सा अहलल बैत वयुत्ताहिरकुम तत्हीरा, ये नाज़िल हुई है फिया मुझ मोहम्मद की शान रफी अलीये। तफसीर अहले सुन्नत की है, अहले शिया का मैंने नाम ले लिया, तफसीर खाज़िन में भी यही दर्ज है कि नज़लत हाज़िहिल आयतो फिया, ये आयत नाजल हुई है मुन मोहम्मद की शान में व अली जिन और अली की शान में व फातिमा था और फातिमा की शान में वल हसन वल हुसैन और हसन और हुसैन की शान में, तफसीर आपकी हदीस रसूल की इल्जाम आप पर। चुप कर जाने हैं और सराकी मैं पढ़ नहीं सकता, आसान तकरीर मैं कर नहीं सकता, यानी तफसीर आपकी हदीस रसूल की, कसूर हमारा है, जब रसूल किसी और को चादर में आने नहीं देता तो हम आले बैठ कैसे माने। पता चल गया कि दर वाले और हैं, चादर वाले और हैं, नहीं साहब ने फिक्र नहीं लिया, दर वाले और हैं, चादर वाले और हैं। हा हा अल्लाह अकबर, आओ रुक जाए, आओ रुक जाए। रसूल ने दर पे रोक दिया, अल्लाह ने भी दर पे रोक दिया। मोहम्मद जिन जिन के दरवाजे मस्जिद में खुलते हैं कहां से लाऊं मैं मजमा, कहां से लाऊं मेरा मोहम्मद जिन जिन के दरवाजे मस्जिद में खुलते हैं, ऐलान कर दे कि जो इस हालत में है वो मस्जिद में नहीं आ सकता सिवा अली फातिमा और हुसैन। पता चल गया
या दर वाले और हैं, घर वाले और हैं, चादर वाले और हैं। तो अब लफ्ज है मिन्नी, दस मिनट ऊपर हो जाए, कोई मुजायका तो नहीं है ना, घंटा हो गया है, जरा मिन्नी की मैं बात कर लूं, फिर थोड़ा सा मसाय पढ़ूंगा, जरूर पढ़िए सलावा। एक है मैं इन में से हूं, एक है ये मुझ में से है। अब अली का रसूल में से होना समझ में आता है, सैयदा बतूल सलामुल्लाह अलैहा का बता तो मिन्नी के तहत रसूल में से होना वाते है, हसनैन शरीफैन का पुरानी फैसले के मुताबिक फरजंद रसूल होना और बेटा रसूल होना और नवासे होने के तहत रसूल में से है, ये समझ में आता है। मेरा बेटा बड़ी तवज्जो चाहिए, जो जरा सी सूझ बूझ रखते हो ना, अब बड़ी तवज्जो चाहिए। मैंने जिंदगी भर जब से मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ आपके इलाके में, मैंने कभी इतनी आपसे तवज्जो नहीं मांगी, आज जिंदगी में पहली मर्तबा मुझे याद है मैं इस तरह तवज्जो मांग रहा हूँ। ये सब रसूल में से है, लेकिन रसूल का ये कहना अली जो मिन्नी माना मिन हो, फातिमा तो मिन्नी माना मिन हो, अल हसन वल हुसैन मिन्नी माना मिन हो, मैं इनमें से हूँ, ये समझ में नहीं आता। अब यहाँ पर एतराज होता है कि ये कैसे हो सकता है कि रसूल इन में से हो। अब इन में से समझने के लिए हमें आना पड़ेगा मिन पर, कि अरबी जबान में मिन की कितनी किस्में हैं और मिन किस किस की मिन, मीम नून, मीम के नीचे जेर, नून पर जल, मिन तो मिन के माने हैं से। तो हमें यह देखना पड़ेगा कि अरबी जबान में लफ्ज मिन किन किन मानी में इस्तेमाल होता है। अब यहां पर हम देखते हैं कि एक मिन है, हम जो पढ़ते हैं मिन की बात उसमें हम देखते हैं कि एक मिन है बाजिया, बाजिया जो बाज के माना देता है, बाज को कुछ के माना देता है। चूंकि भाई आसिफ साहब अलहाज जब्बार और इस इलाके की जानी पहचानी शख्सियत, अल्लाह इनको और इनकी नस्ल दर नस्ल इसी तरह कायम उदायम रखे, मुझसे बहुत प्यार करते हैं, सब जाकरों से करते हैं, सब मोमिनीन से करते हैं, मुझसे जरा ज्यादा करते हैं क्योंकि मेरी तकरीरें सुनकर ये इस तरह मायल हुए हैं, तो इसलिए मुझसे ज्यादा प्यार करते हैं। तो इन्होंने मेरे सामने तकरीर के बाद एक पूरा गट्ठर नोटों का रख दिया, ये मिसाल है, इसे हकीकत न समझना, मिसाल दे रहा हूँ, गट्ठर रख दिया, कहा गुलफाम साहब जितने मर्जी में है उठा लो। मैंने उठा लिए, मुझसे पूछा कितने उठाए, मैंने कहा अहस तो मिनत दराहिम, जो आपने नोट रखे थे मैंने उनमें से कुछ उठाए, बाद उठाए। इन्होंने कहा किबला मैंने तो सारे रखे थे, आपने बाद उठाए, मैंने कहा वो आपका दर्द है ये मेरा वर्फ है। तो एक मिन है बाजिया, जो बाज के कपड़ा दो मुझे, जो बाज के माना देता है। एक मिन मेरे साथ साथ रहिएगा, जो बच्चे घबरा जाएं मैं हाथ बांधता हूँ, वो भी आराम से बैठे रहे, बेशक ना समझ में आए बैठे आराम से। दूसरा मिन है इब्तिदाया, जो इब्तदा के माना देता है, सफर तो और इला सुखे की, मैं लाहौर से चला सुखे की तक आया, सफर तो मैं लाहौर इला सुखे की, तो मेरे सफर का आगाज कहां से है, इब्तदा कहां से है, लाहौर से। तो इस इब्तदा के लिए इस्तेमाल क्या हुआ, मिन, सफर तो मिन लाहौर
मैं लाहौर से चला तो इस बाबा जी सोना नहीं यार दरूद पढ़े सलावा फिर दरूद पढ़े सलावा मेरे सफर का आगाज जो लाहौर से है उसको किसने जाहिर किया मिन ने जाहिर किया तो इस मिन को कहते हैं मिन इब्तदाया नंबर तीन मिन बमाना बाबा जी घबराना नहीं आपको नींद आ रही है ना आप बेशक इधर आ जाए क्योंकि एक तसलसल होता है और मेरा अपना मिजाज है मैं तसलसल को तोड़ा नहीं करता तो तीसरा मिन है बमाना मुजावजा यानी किसी का किसी से बढ़ जाना फजीलत में फजल में आगे होना जैसे कि हम कहते हैं जैदुन अफजलो मिन अमर जैद जो है वो अमर से अफजल है तो ये किसे मनवाया बेनी ने कि वो अमर से आगे बढ़ा हुआ है नंबर पांच नंबर चार मिन जाएदा यानी जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी कलाम में इस्तेमाल होता है जैसे मा जा आनी मिन आहदिन उन में से कोई एक भी मेरे पास नहीं आया अगर मैं मिन ना कहता तो फिर मैं क्या कहता मा जा आनी आहदुन उन में से कोई एक मेरे पास नहीं आया फिक्रा मुकम्मल था लेकिन यहां मैं मिन लाया वो तो समझ आनी पड़ी है थोड़ी थोड़ी तो आनी पड़ी है ना अच्छा तो इस मिन को कहते हैं मिन जाएदा अब एक और मिन है पांचवा जिसको कहते हैं मिन जर्फिया जर्फ के माना में ये माना देता है ये आपको आइए याद होगी जिनको याद है बाबा जी देखे मेरी तरफ ना कमाल है थोड़ी हद हो गई है इजा नू दे या सला दो मिन जो मिन जुमा जब जुमे के दिन तुमको नमाज के लिए पुकारा जाए तो अब यहाँ क्या है मिन जो मिन जुमा होना क्या चाहिए था फी जो मिन जुमा क्योंकि फी हर्फ जर्फ के लिए दर्फ के लिए है लेकिन अल्लाह ने जर्फ के हर्फ के बजाय मिन इस्तेमाल किया तो इसीलिए इसे कहा जाता है मिन जर्फिया अब हम आगे बढ़ते हैं इस्तेआनत मदद तलब करना जिसके लिए मैं फिर आपके सामने वजाहत कर रहा हूँ कताअतुल कलामा मिन सिक्की मैंने कलम काटा छुरी के साथ तो यहाँ बे आना चाहिए था लेकिन यहाँ मिन आया तो मिन किसके लिए है मदद के लिए इस्तेआनत के लिए नंबर सात इस्तेला बमाना गलबा कैसे नसर ना हो मिन कौम मिन अला कौम मिन हमने एक कौम की मदद की दूसरी कौम पर गालिब करने के लिए तो यहाँ मिन क्या है बमाना गलबा खत्म करता हूँ फिर नंबर आठ बमाना तालीम सबबियत इज्जत ना जानी जैदुन मिनल हर जैद कोई बात नहीं तसलसल ना टूटे मा जानी जैदुन मिनल हर जैद मेरे पास शर्मी के सबब नहीं आया तो यहां यहां दरुद पढ़िएगा सारा बात तो यहां ये माना मिन दे रहा है किसका तालील का सबब का अब यही मिन बमाना बदल आराजी तुम बिल हयात दुनिया मिनल आखिरा क्या तुम आखिरत के बदले दुनिया को पसंद करते हो अब यहां पर यह मिन क्या है बदल के माना में आए लीजिए साहिबान सारी समाज की कुवत आपने सर्फ कर दी अब मैं नतीजे की बात बेटा देखे मेरी तरफ जब मैं पढ़ रहा हूँ तो आप क्यों घबरा रहे हैं घबराना तो मुझे चाहिए लेकिन आप घबरा रहे हैं दरूद पढ़िए सलावा
यानी बिन मिन बमान है तबजीज, बमान है बयान, बमान है बिजाहत। समझ गए हो? समझ गए हो ना? अब ये देखिए, ये मेरे हाथ में अंगूठी है। किसी ने सोचा ये अंगूठी सोने की है, किसी ने सोचा नहीं प्लैटिनम की है, किसी ने सोचा नहीं संगमरमर की है। लेकिन जब मुझसे पूछा, मैंने कहा अल खातमो मिन फिज्जतिन, ये मेरी अंगूठी चांदी से है। अब यही बात है समझने के लिए, जिसके लिए मैंने इतनी बात की है। ये मेरी अंगूठी क्या है? हिलाएं बड़ा तंग की थी बैठे हो तू समय को, बहुत तंग कर दिया है। दरूद पढ़े सलावात, बस बस। मैं कभी इस तसलसल को नहीं तोड़ा करता, लेकिन आपकी वजह से मेरा तसलसल टूट रहा है। अल खातम मिन फिज्जतिन, ये जो मेरी अंगूठी है ये चांदी में से है। अब ये है, किसी के हाथ में कड़ा है, ये घड़ी नहीं है, ये कड़ा है, ये चांदी में से है। हजरत अब्बास के आलम का पंजा है, ये चांदी में से है। हजरत अली असर अलैहिस्सलाम का झूला है, ये चांदी में से है। अब चांदी और अंगूठी, चांदी और कड़ा, चांदी और झूला, जैसे एक है। होए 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 हो। जी मैं फिर अर्ज करता हूँ, फिर अर्ज करता हूँ। हाँ बेटा हो गया सर, ठीक हो गया। दरूद पढ़े सलावा। भाई भाई रासिब था, तेरा तवज्जो फरमाए। गरीबाए, ये नतीजे की बात है, और इंतहाई तौर पर जो मैं दे रहा हूँ, मैं इसका जामिन हूँ जो मैं अर्ज कर रहा हूँ। ये है चांदी का जखीरा, ये है अंगूठी, ये है कड़ा, ये है पंजा, ये है झूला, ये है अलम। जो चांदी है वही ये है। नहीं, अभी भी जाहिर नहीं हूं, मैं और जाहिर करता हूं। यानी चांदी भी सफेद, ये भी सफेद। जो तासीर चांदी की वही तासीर इसकी, जो रंग चांदी का वही रंग इसका, जो कीमत चांदी की वही कीमत इसकी। क्यों? इसलिए कि दोनों की जंग से एक है। अब चांदी कह सकती है कि अंगूठी मुझ में से है, और अंगूठी कह सकती है कि मैं चांदी में से। दे पढ़न दे मेनू, चल खत्म कर, दरूद पढ़े सलावा। चांदी की जेंस और जो शह चांदी से बनी है, गुलबंद है, गुंदे है, जो शह है जो चांदी से बनी है, इन दोनों की जेंस हकीकत असल एक। तो जहां असल एक हो से गुजर जाऊंगा। कुछ कैदी ऐसे हैं जो घोड़ों के साथ दौड़ाए गए।
सलामत रहो। जी मैं फिर नहीं, मैं फिर आज करता हूँ, फिर आज करता हूँ। तारीख है मजलूमियत, जी बाबा जी मैं फिर आज करता हूँ। तारीख है कैद में, तारीख है मजलूमियत में, कुछ कैदी ऐसे हैं जो सवारियों के साथ दौड़ाए। उनमें से पहला कैदी जनाब यूसुफ, हजरत याकूब के बेटे। काफले वालों ने उन्हें अपनी सवारियों के साथ दौड़ाया। तो और कैदी हैं, वो भी बच्चे हैं, एक 7 साल का है, एक 6 साल का है। औलाद वालों समझ गए होंगे, यतीमाने मुस्लिम, जनाब मुस्लिम के यतीम मोहम्मद और इब्राहिम, जनाब अली के नवासे रुकैया बिनत अली की गोद के पाले। घर के सतून के साथ बांधा, और जब सब को कत्ल करने के लिए लेके चला, मैं पढ़ नहीं रहा, तो इन दोनों शहजादों के गले में इसे रस्सी डाली, उस रस्सी को अपने घोड़े की जील से बांधा। जैसे जैसे घोड़ा दौड़ता गया, कोई शहजादा दाएं गिरा, कभी बाएं गिरा, आवाज देकर कहा, चौथा कैदी कौन है? जब आपके मौला सैयद सज्जाद के गले में तौक डालकर, पांव में बेड़ियां डालकर आपको ऊंट से बांधा गया, यानी ऊंट पर लिटाकर, कजाबा नहीं है, रस्सी के साथ बांधा गया, ऊंट को ताजियाने मारे गए। जब ऊंट तेजी से दौड़ा, दौड़ते ऊंट से मेरा मौला नीचे आया। तर्जमा और बनता था, मैंने अदब से पढ़ दिया। थोड़ी देर के बाद किताब का नाम ले लूं, ताकि कोई मोमिन शक करके न रहे। खुलासतुल मसाइल, ऊपर अरबी है, नीचे उर्दू है। माला को फिर बांधा गया, थोड़ी देर के बाद फिर गिर पड़े। तीसरी मर्तबा फिर बांधा, जब गिर पड़े, शिवर बलून ने क्या किया? जो मौला के गले में तौक था, उस तौक में इसने एक रस्सी का सिरा बांधा। सिरा बांध कर रस्सी का दूसरा सिरा अपने घोड़े की जीन के साथ बांधा। अब नहीं पड़ता, नहीं पड़ता, तसव्वुर में लाओ, रोए न रोए नहीं पड़ता। घोड़े की जीन के साथ बांधा, खुद जीन पर बैठा, बैठकर इसने घोड़ा दौड़ाया। कैसे घोड़ा दौड़ाया? मेरा कैदी मौला कभी दाएं गिरा, कभी बाएं गिरा, कभी रकू में गया, कभी सज्दे में गया। सज्जदा ज़ैनब को रो के कहना बोला, हुसैन ये तो हमारा अकेला सहारा है। जहां जहां सज्जाद पर जुल्म हुआ, सैयदा सज्जाद को बचाती रही। लेकिन हाय सन 96 23 मुहर्रम जब मौला को जहर मिला, और आज के दिन जब मौला जहर से तड़पे, तो रुख कर लिया शाम के पहाड़ों की तरफ, रोकर का फूफी फूफी बीमार बेटे का आखिरी सलाम। आंखें बंद हुई, शहजादियां बाबा के ताबूत पर गिरी। मैं कहता हूं, बीबियों तुम्हारी बड़ी अच्छी किस्मत थी, तब तुम बाबा के ताबूत से लिपट कर रोई, तो किसी ना किसी भाई ने संभाला, किसी ने सर चूमा, किसी ने आंसू साफ किए, किसी ने पानी पिलाया, किसी ने सहारा दिया। लेकिन हाय करबला, जब 4 साल सकीना, सच्चा मातम है, सच्चा मातम है, सच्चा।